में गुम होता हुआ आखिरी खत। रात के आखिरी पहर की खामोशी थी। खिड़की के बाहर चांद बादलों के पीछे आधा छुपा हुआ था और कमरे में जलती हुई एक छोटी सी शमा दीवारों पर लरजते हुए साए बना रही थी। मेज पर मेज पर पुराने कागजों के दरमियान एक तह किया हुआ खत था इसके किनारे जर्द पड़ चुके थे। सियाही मध्यम हो चुकी थी और वक्त ने इसके लफ्जों को आहिस्ता आहिस्ता धुंधला दिया था। मैंने वैसे खोला मगर पढ़ने के लिए नहीं, सिर्फ इस खामोशी को महसूस करने के लिए। जो बरसों से इसके अंदर महफूज थी शम्मा की लो जरा सी लर्जी और खत का एक कोना हल्के से जलने लगा। बारीक सा धुआं फिजा में बुलंद हवा फिर खामोशी से बिखर गया। उसी लम्हे मुझे तुम याद है क्योंकि तुम्हारी याद भी मेरे दिल में उस आखिरी खत की मानंद है जो मुकम्मल जलता नहीं और मुकम्मल महफूज भी नहीं रहता। वक्त इसके लफ्ज चरा लेता है मगर इसकी खुशबू फिर भी बाकी रह जाती है। मुझे याद है जब हर बात लफ्जों में सिमट जाती थी, छोटे छोटे जमले अधूरे वादे, हंसी के बीच छुपी खामोशियां और वो एहसास जन ही कभी जबान की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। हर दिन बदले मौसम बदले और कागजों पर लिखी हुई सतही यादों की धुंध में खो गई मगर कुछ खत पढ़े जाने के लिए नहीं होते और सिर्फ दिल के किसी बंद संदूक में ये एहसास जिंदा रखते हैं कि कभी किसी ने पूरे खलबूस से किसी का नाम लिखा था। अब तुम्हारी याद मेरे लिए कोई अधूरा सवाल नहीं, कोई शिकवा नहीं, बस एक बारीक सा धुआं है जो कभी कभी दिल की खामोश फिजा में उठता है और फिर बगैर कोई निशान छोड़े आसमान में गुम हो जाता है। रात और गहरी हो चुकी है, शम्मा की लो अब भी जल रही है और मेज पर रखा वो आखिरी खत
खामोशी से वक्त के हवाले हो रहा है और तुम मेरे दिल के उस आखिरी खत की तरह हो जिसके लफ्ज शायद मुट गए हूँ, मगर जिसकी खुशबू आज भी मेरी रूह के कागज पर खामोशी से